नमस्कार, मैं हूं अमराराम और आज मैं गुड़ामालानी विधानसभा क्षेत्र के यहाँ नहरों का वास में यहाँ मैं एक बूथ पे उपस्थित हूँ और यहाँ जो अब युवा टीम है उनसे मैं मुखातिब करवाऊंगा कि आखिर इस बार जो मतदान सबसे बड़ा लोकतंत्र का पर्व है इसको लेकर युवाओं में कितनी खुशी का माहौल है। भाई साहब जी नमस्कार, राम राम है। राम राम। आपका क्या शुभ नाम है और आज चुनाव ऑनलाइन कितना बढ़िया उत्साह उमंग है? मारो नाम रावताराम। बहुत ही अच्छा आज काम है। आप एक युवा है और आपने आज मतदान दिया है इस लोकतंत्र पर्व पर, कितनी खुशी हो रही है? बहुत खुशी हो रही है। मत दिया है वो आपने किसको देख के दिया है? विकास, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार? शिक्षा। बहुत बढ़िया, धन्यवाद। भाई साहब जी क्या नाम है आपका? मेरा साहब जी दूधाराम नाम है। आपने जो मतदान दिया है आज लोकतंत्र पर्व पर, इस बहुत बड़े इस खुशी के पर, इसको लेकर आपका क्या प्रतिक्रिया रहेगी? बहुत अच्छी प्रतिक्रिया रहेगी, खुशी का दिन है आज का। अच्छा माहौल है। भाई साहब जी नमस्कार, राम राम है। राम राम जी। आज मतदान का सबसे बड़ा पर्व है और इसको लेकर आप में कितनी खुशी है और कैसा माहौल है? बहुत अच्छी खुशी है मेरे को। भारत एक लोकतांत्रिक देश है और अपना युवा और जो भी है अपने देश के जो आम जनता है उनकी एक शासन करने की पूरी हिम्मत रखते हैं। लोगों के अंदर ही मतलब जो उत्साह है बहुत ही अच्छा है। युवा साथी है जो मेरे भाईगण हैं, दोस्त है, जो माता पिता के समान है, जो वोट देके बहुत खुशी मेरे को महसूस हो रही है। जिसको भी दिया मैंने वोट वो बहुत ही अच्छा तरीके से मेरे सोच समझ के दिया। आज एक लोकतंत्र का सबसे बड़ा पर्व है और आप एक युवा है, युवा होते हुए आपका एक युवाओं के लिए क्या संदेश रहेगा? युवाओं के लिए जो सोच समझ के वोट दें और जिस विकास हो उसको ही वोट दें। वोट मेरी कोई पार्टी नियुक्त नहीं है, लेकिन जिसको भी दे सोच समझ के दे। बहुत बढ़िया, धन्यवाद। भाई साहब जी नमस्कार, आज लोकतंत्र का पर्व है, आज एक मतदान दिवस है 25 नवंबर, इसको लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? नमस्कार सर, हमारी प्रतिक्रिया से कि हमारा बूथ एकदम शांतिपूर्वक बूथ है यहाँ पर बस। और आप एक युवा है, युवा होते हुए आपका इस लोकतंत्र पर्व पर क्या संदेश है? युवाओं का क्या संदेश है? युवाओं का यही संदेश है कि अपन सोच समझकर लोकतंत्र को मजबूत बनाए रखें। शिक्षा के क्षेत्र में, स्वास्थ्य शिक्षा, जो भी रोजगार के बारे में। भाई साहब जी नमस्कार, राम राम। और आज लोकतंत्र पर्व है और 25 नवंबर आज मतदान दिवस है, ये ऑनलाइन आप रोकाऊं कहना है? मेरे में कहना ये साहब आज बहुत बड़ी खुशी की बात है जो लोकतंत्र है उसके बारे में। और विशेष रूप में आपकी क्या एक युवा होते हुए युवाओं के लिए क्या संदेश है इस लोकतंत्र के पर्व पर? युवाओं के लिए ये संदेश है कि जो आज लोकतंत्र जो अपना वोट बहुत कीमती वोट है तो ये सोच समझकर मतदान करे। बासा राम राम है। राम राम साहब। आज अपने वोट पड़े रहा है, इन वोट लेना आपने कितनी खुशी है? बहुत खुशी है। कीकर है अपने विकास स्वास्थ्य यार, आप काऊ देखे वोट दियो है आज? मतलब कहने आप रो काऊ रुझान है, काऊ देखे आप मतदान कियो है कि एक मारो जो को वोट है वो आने वाली 5 साल मारो एक भविष्य तय करेला, आप काऊ देखे दियो? जैसे शिक्षा है, विकास है, सड़क है या थोड़िया क्षेत्रों कोई और भी समस्या ने काऊ देखे आप वोट दियो है? मैं सरकार विकास करने के लिए सरकार मजबूत करी। मतलब आपका जो एक वोट गया है आज, एक कीमती वोट गया है, एक अमूल्य वोट गया है, वो आपने विकास देखकर दिया है कि भाई इस क्षेत्र में हमारा एक वोट है वो किसी न किसी के विकास में काम आए। रोड़ा बनाएंगे, सरकार को मजबूत में, बाकी आवास है, शौचालय सबको बनाएंगे मजबूत करने के लिए सरकार वोट। चलो बहुत बढ़िया। भाई साहब जी राम राम है। आज राम राम। आज अपने वोट पड़े रहा है, वोट ऑनलाइन आपकी कौन प्रतिक्रिया है? प्रक्रिया बढ़िया है, वोट दो बढ़िया। हाँ, तो कतरी आपने खुशी है, आपकी वोट की कतरी कीमत है? कीमत घनी है वोट की, खुशी बढ़िया है, घनी है कुछ। तो आप रो काऊ संदेश रहेला हैंगो लोगों रे वास्ते कि एक जो को वोट की कतरी कीमत रहे न अपने काऊ देखे वोट देना चाहिए? अपने विकास देख वोट देना चाहिए। बहुत बढ़िया, धन्यवाद। भाई साहब जी नमस्कार, राम राम। काऊ नाम है आप रो? असलाराम। आज अपने मतदान दिवस है, वोट पड़े रहा है, ये ऑनलाइन आप रो काऊ कहना है? बहुत खुशी वोट देने। आप जो को एक वोट है वो आप काऊ देखे दियो यार, आने वाले 5 साल के लिए आपकी काऊ उम्मीद रहेला? विकास के तौर पे वोट है। चलो बहुत बढ़िया। भाई साहब जी नमस्कार। जी सर नमस्ते। आज अपना लोकतंत्र का सबसे बड़ा पर्व है, आप एक युवा है, आपका एक मत है वो आपने अमूल्य मत दिया है, उसको लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? जी हम भारत के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश में रहते हैं और हमें बहुत खुशी है कि हम आज मतदान करने जा रहे हैं। तो हम उन प्रत्याशियों को वोट देंगे या उन प्रत्याशियों को प्राथमिकता देंगे जो शिक्षा, स्वास्थ्य, हेल्थ, इंफ्रास्ट्रक्चर, युवा, बेरोजगार, रोजगारों को ध्यान में रखते हुए जिन प्रत्याशियों के ये मुद्दे हैं या जिनकी यह विचारधारा है उन प्रत्याशियों को हम वोट देंगे। नहीं, विशेष रूप से जो अपनी राजस्थान की राजनीतिक है, विशेष रूप से जो मारवाड़ की जो राजनीतिक है उसमें हमेशा जातिवाद हैवी रहता है, लेकिन आप एक युवाओं में क्या करेंगे, आपकी युवाओं की क्या सोच है? जी वो बिल्कुल मेरा एंगल उस तरफ नहीं है कि किस पार्टी की क्या जाति या किस धर्म है, वो किस संप्रदाय से बिलोंग करता है, वैसा कुछ मुद्दा नहीं है। मुद्दा है उन क्षेत्रों का जो प्रत्याशी शिक्षा को लेकर आगे आएगा या फिर जिन्होंने शिक्षा को महत्व दिया या स्वास्थ्य को, हेल्थ को, इंफ्रास्ट्रक्चर या डेवलपमेंट को जो महत्व देंगे उन लोगों को हम वोट देंगे।
और उन्हीं पे आपका पूरा है, युवाओं का वो भविष्य है वो टिका हुआ है। जी सर, ये बात सही। और विशेष रूप से आप एक पढ़े लिखे हैं, आप एक युवा भी है, आपका ये जो अमूल्य वोट है वो आपके आने वाला जो 5 साल का एक समय निर्धारित करता है, तो आपका एक युवाओं के लिए क्या संदेश रहेगा? जी मेरा संदेश है वो युवाओं के लिए है कि वे उन प्रत्याशियों को वोट दें जो युवाओं के बारे में सोचे, जो आने वाली पीढ़ियों के बारे में सोचे। सिर्फ 5 साल ही नहीं, वो आने वाली भविष्य के बारे में, जो हमारे देश का भविष्य निर्धारित करते हैं, उन विचारधाराओं को बढ़ावा देने वाले प्रत्याशियों को वोट दे, जो अपने क्षेत्र में विकास का काम कर सके, जो अच्छे काम कर सके, उन लोगों को जरूर वे वोट दे। और ये भी संदेश रहेगा कि वे 100% मतदान करें, क्योंकि हम लोकतंत्र में जीते हैं और ये बहुत लंबे अरसे से हम राजतंत्र में रहे, हम पराधीन रहे, पर अब हम लोकतंत्र में हैं। अब राजा है वो मत की पेटी से जन्म लेने वाला है। तो हम मेरा उन लोगों को सबको संदेश है कि वे सर्वाधिक समय कम से कम मतलब फुल वोटिंग करें। बहुत बढ़िया, आपका शुक्रिया। भाई साहब जी, आपका क्या नाम है और आज मतदान को लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? मेरा नाम ललित कुमार है। आज आपने एक मत दिया है, आपका जो अमूल्य मत है वो आने वाला 5 साल आपका एक निर्धारित करेगा, आपका एक अमूल्य वोट है, उसको लेकर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? बहुत अच्छी है। किसको देके आपने मत दिया है? एक तो शिक्षा को देके, रोजगार को देके, या युवाओं को भविष्य को देकर? नहीं, युवाओं के भविष्य के लिए दिया है बहुत। चलो, सभी मित्रों को मेरा बहुत बहुत शुक्रिया। आज युवाओं की यही प्रतिक्रिया है कि हमने जो आज हमारा मत दिया है वो हमने विकास को देकर, शिक्षा को देकर, रोजगार को देकर ही हमने मत दिया है। हमारा एक अमूल्य जो मत है वो जरूर आने वाले 5 साल के लिए, भविष्य के लिए एक नई मिसाल पेश करेगा और इस शिक्षा का और इस क्षेत्र के लिए एक विकास के दौर पे एक नया राह अग्रसर होगी। इसी आशा और इसी विश्वास के साथ